कहो पर सच्ची चाहत के आगे झुक जाती है। इश्क अगर सच्चा हो Triple kill. Double kill. Double kill. किसी शहजादे की तरह लगता था। बड़े सलीके से बदतमीजियां करता था और जेंटलमैन की तरह सबकी इज्जत करता था। कान्हा जैसे नटखट उसके कर्म कुल ब्राह्मण नाम के पीछे चले। जिद कहो या प्यार, किसी को पागल की तरह चलना गलत थोड़ी होता है। जिंदगी में कई लोग मिलते हैं पर बचपन का प्यार सबसे अच्छा होता है। हाँ, एक लड़की प्यार को भी प्यार हो जाएगी। जब जब मुस्कुराती थी वो भी किसी शहजादी से बुरी आंखों से छोड़ देती थी। कई थी मुश्किलें पर सच्चा इकरार था। दोनों को एक दूसरे से बेहद वाला प्यार था। जहाँ की उम्मीदें ही पागलपन सर कर समाज के सर से इशारा नजरों से बातें समाज का डर था तो नहीं थे पीछे। छत से इशारा नजरों से बातें सोचते थे एक दूसरे को दिन हो या रातें। किसी को खबर नहीं होने दी पर दोनों एक दूसरे की जान हो चुकी थी। वक्त बीता कुछ इस तरह के दोनों जवान हो चुके थे। दोनों के बीच इश्क की सारी हरे पार हो चुकी थी। रूह से जिस्म तक वो उसका और वो उसकी हो चुकी थी। उस शहजादे के साथ वो शहजादी बहुत डरती थी। हाँ, पर कभी कभी उसे खोने से बहुत डरती थी। बड़े चुन चुन कर ख्वाबों की रंगोली सजाई थी ऐसी जो समाज की सोच इस मामले में थोड़ी गलत थी। किसी चीज की कमी नहीं थी, बस उनकी कास्ट अलग थी। पूछती रहती थी यार हमारी शादी हो जाएगी ना, मेरी डोली सीधा तेरे ही घर आएगी ना, देख अगर नहीं हुई तो दोनों फांसी लगा लेंगे। दिलासा दे देता था कहकर कि हाँ हाँ हमारे ही घर वाले हैं, मना लेंगे। दिन बीतते गए, प्यार बढ़ता गया। वो उस पर मरती गई, वो उस पर मरता गया। और उस रात चांद की तेज रोशनी में बहुत कुछ अजीब हुआ। हवाओं में दिल तन्हाइयों के करीब हुआ। अचानक लड़की का कॉल आया रोते। और उस रात चांद की तेज रोशनी में बहुत कुछ अजीब हुआ। तुम हवाओं में दिल तन्हाइयों के करीब हुआ। अचानक लड़की का कॉल आया रोते। बता नहीं पा रही थी कौन सी सच्चाई है। चुप कराया उसको, किसने बुलाया मेरी जान, इसकी इतनी हिम्मत बता ही गया हमारे सपनों के साथ साथ छोड़ दिया मेरा रिश्ता मेरा झगड़ा, दूसरी तरफ लगातार आंसू बहे। नहीं माने हजारों जबरदस्ती करने पर। कलंक है तू हमारे खानदान की इज्जत पर। नाम है हमारा मोहल्ले में, थोड़ी तो शर्म करो। इस बदतमीज का घर से निकलना बंद करो। समझा दो इसे ये प्यार व्यार कुछ नहीं होता। मोहब्बत बिक जाती है सरेआम, कोई पीछे का नहीं होता। धीरे धीरे पूरे मोहल्ले को इस बात की खबर हो गई। कौन से बात ये थी जो किस्मत इतनी बेकदर हो गई। जिंदगी भर के लिए उसके बदन पे बेड़ियां लगा रहे और बस एक घंटा सालों की तरह लगने लगा। उसके बगैर हर जगह दम घुटने लगा। एक दो घंटे थे एक दूसरे की आस में, थोड़ी देर बात होती थी कॉल पे वो भी रात में। दोनों बस
बस एक दूसरे के लिए रोते थे, आंखें काली कर रोज बाजुएं भिगोते थे। सिर्फ एक जात ने रिश्ता उजाड़ दिया था। धर्म के बीच के उलझनों ने सब बिगाड़ दिया था। मन में जो बेचैनी थी वो बढ़ गई थी। मोहब्बत के बीच ये कौन सी आंधी चल गई थी। और दोनों ने सोच लिया अब कुछ तो करना है, सामने गैर हो या अपने मिलकर लड़ना है। फिर एक दिन कपड़े लेने माँ के साथ बाजार गई। भरी भीड़ में न जाने कहाँ उधर हो गई। बस अब वक्त आ गया था सालों से बसाए सपने पर अंजाम देने का। छिपकर ही सही इश्क के साथ फेरे लेने का। कोर्ट की टैक्सी पकड़ी और निकल गई। पहुंची और जैसे ही दिखा कस कर गले लग गई। बस अब जल्द ही सपना पूरा होता नजर आ रहा था। कईयों की उम्मीदें टूट रही थी पर उनका इश्क मुकम्मल होने जा रहा था। दोनों ने एक दूसरे के साथ कई वादे किए। दो दोस्त लाए थे विटनेस के लिए। बस लगाया सिंदूर और मांग भर दी। फेरे लिए और सारी रीत पूरी कर दी। हाँ, शादी के बंधन में दोनों बंध गए थे। इतने प्यारे कि इश्क के सारे सदके उन पर चढ़ गए थे। गले लगाया एक दूसरे को और खुशी के आंसू बहाए। मंजिल पूरी हो गई थी। अरे कोई ऐसा इश्क करके तो दिखाए। पहाड़ में गई दुनिया, अब बस एक दूसरे के बारे में सोचना था। अब बस लगाया सिंदूर और मांग भर दी। फेरे लिए और सारी रीत पूरी कर दी। हाँ, शादी के बंधन में दोनों बंध गए थे। इतने प्यारे कि इश्क के सारे सदके उन पर चढ़ गए थे। गले लगाया एक दूसरे को और खुशी के आंसू बहाए। मंजिल पूरी हो गई थी। अरे कोई ऐसा इश्क करके तो दिखाए। पहाड़ में गई दुनिया, अब बस एक दूसरे के बारे में सोचना था। अब बस अब जितनी जल्दी हो सके दिल्ली पहुंचना था। पकड़ा एक दूसरे का हाथ, बंध गई थी रिश्ते की डोर। प्लेटफॉर्म नंबर 3 राजस्थान हमसफर एक्सप्रेस दिल्ली की ओर। दिल बड़ा बेकरार था। बस अब 5 बजने का इंतजार था। स्टेशन पर पाँव रखने से पहले सबको अलविदा कर रही थी। माफी मांग रही थी बापू से, पर वो तो बस अपना वादा पूरा कर रही थी। झुकाया सर और अपने शहर को चूमा, पर हैरान रह गई सामने खड़े थे बापू और भाई। पैर कांप उठे, सांसें घबराई। दर्द, दगा, धोखा और दोष, खबरें निकला उनका वो दोस्त। और कसकर हाथ पकड़ लिया, पर भागने का रास्ता चुना नहीं। चिल्लाई और बोल दिया, मोहब्बत की है कोई गुनाह नहीं। पर उनके Quadra takedown. दर्द, दगा, धोखा और दोष, खबरें निकला उनका वो दोस्त। और कसकर हाथ पकड़ लिया, पर भागने का रास्ता चुना नहीं। चिल्लाई और बोल दिया, मोहब्बत की है कोई गुनाह नहीं। पर उनके दिल की दुकानों पे तो मानो ताले थे। अब वो कहाँ किसी की सुनने वाले थे। और बस उस लड़के को मारना शुरू किया। वो चीखती रही पर किसी ने कुछ नहीं किया। इतना मारा कि बेहोश हो गया। इश्क के दुश्मनों को आई ना जरा भी दया। कितना कुछ हो रहा था इस जात की बीमारी से। घर लाए बाल पकड़कर और कर दिया बंद 4 दीवारी में। दहाड़े मार मार कर रो रही थी। अपनी आवाज उसे सुनाना चाहती थी। बस उसे कस कर गले लगाना चाहती थी। एक बार उससे कोई तो मिलवा दे। एक बार मिल जाए फिर भले ही साथ दोनों को जिंदा जला दे। पर उससे मिलने की आस में मानो जिस्म के कोई 2 हिस्से कर गया। शाम को खबर आई कि उसे इतना मारा कि वो मर ही गया। और बस उसका रोना खामोशी में बदल गया। सांसें थम गई, सदमा लग गया। आज जीने मरने का इरादा किया था, कर लिया दरवाजा बंद उसने, वादा किया था। तबाह हो गया था सब जब थम गई थी आंधी। उतारी चुन्नी और 7 गांठें बांधी। पहली गांठ में बचपन की शरारतें, दूसरी में वस्ल की आहटें, तीसरी जो देखने आता था छत पर, चौथी जो नदी किनारे मिलते थे छिप छिप कर, 5वीं जो छोटी से छोटी ख्वाहिश पूरी करी, 6ठी जो अपनी जान पर खेल कर भी मुझसे शादी करी, और 7वीं बंदी जात के नाम और भाई का घमंड और समाज के अभिमान की। किसी जात का टोटका खोल ना पाए इतनी कसकर 7 गांठें लगा दी। नाम लिया मोहब्बत का और बस